हेलो दोस्तों, हम यहाँ पे आज L440 लैपटॉप रिपेयर करने जा रहे हैं जिसमें शॉर्टिंग है। अब शॉर्टिंग कैसे है एक बार मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ, फिर उसके बाद बताते हैं कि किस तरीके से हमने इसको रिमूव करना है शॉर्टिंग को। हाँ जी सर, ठीक है। जैसे ही हमने इसको लगाया इसका एम्पेयर रेटिंग ऊपर चला गया और वोल्टेज कम होगी। ठीक है, तो इसके अंदर शॉर्टिंग है, वो शॉर्टिंग को हमने कैसे रिमूव करना है वो हम पहले देखेंगे। एक बार दोबारा देखना चाहोगे? मैं दोबारा दिखाता हूँ कैसे किया हमने। जैसे ही हमने इसके अंदर स्विच, वहाँ पे मीटर जो है आपका 7 एम्पेयर पे चला जाता है और 0.42 वोल्टेज रह जाती है। अभी हम इसको रिपेयर करके देखेंगे कि हम रिपेयर कैसे करते हैं। L440, ठीक है सर। अब इसको आप चेक करिए। यहाँ से सब पॉज कर सकते हैं। अच्छा अच्छा, तो ये हम कैपेसिटर चेक कर रहे हैं जो कि हर एक शॉर्ट दिखा रहा है। सारे के सारे कैपेसिटर्स, चाहे वो 3-5 सेक्शन में हो, चाहे वो कहीं पे भी हो, मतलब 18 वोल्ट से लिंकिंग जितने भी कैपेसिटर्स हैं वो शॉर्ट दिखा रहे हैं। हाँ अभी ठीक है, दिखाना जरा कैपेसिटर कौन सा शॉर्ट है। ये कैपेसिटर बिल्कुल जीरो दिखा रहा है, तो हमें इसी कैपेसिटर पे डाउट है जो कि ये ख़राब दिखा रहा है, शॉर्ट दिखा रहा है। तो हम इसको कैसे रेक्टिफाई करेंगे, कैसे ठीक करेंगे, अभी हम देखते हैं। ये कैपेसिटर जो है ये बर्न आउट कंडीशन में है, मतलब बर्न आउट हो चुका है, जिसकी वजह से जितने भी 18 वोल्ट में जितने भी कैपेसिटर हैं सारे के सारे शॉर्ट दिखा रहे हैं। अब हम इसको रिमूव करके देखते हैं क्या वो शॉर्टिंग हटती है या नहीं हटती। अगर नहीं हटती तो फिर हम आगे देखेंगे, और अगर ये हट जाती है तो हमारा फॉल्ट यहीं पे रेक्टिफाई हो जाता है। हॉट गन से निकाल लो, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। ठीक है, हमने अभी कैपेसिटर निकाल लिया है। इसके बाद हम शॉर्टिंग चेक करने जा रहे हैं, क्या वो शॉर्टिंग हटी या नहीं हटी। ये शॉर्टिंग हट गई है हमारी। अब हमने जो कैपेसिटर पहले चेक किए थे जो कि शॉर्ट दिखा रहे थे, क्या वो शॉर्ट दिखा रहे हैं या नहीं दिखा रहे? नहीं दिखा रहे हैं। बैक साइड पे भी चेक करो ज़रा। वो सारे कैपेसिटर जो शॉर्ट दिखा रहे थे अब नहीं दिखा रहे हैं। वो सिंपल एक कैपेसिटर की वजह से जो उसकी लाइन में आ रहा था वो सारे के सारे हमारे को शॉर्ट दिखा रहे थे, अभी नहीं दिखा रहे हैं। तो दोस्तों हम ये सोचते हैं कि ये हमारा लैपटॉप का जो शॉर्टिंग का काम था वो ठीक हो गया है, तो उम्मीद करते हैं ये लैपटॉप का मदरबोर्ड हमारा चल जाएगा। एक बार इसको ऑन करके देखते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है क्या नहीं होता। अभी हम ऑन करने जा रहे हैं इस लैपटॉप को। देखिए करंट मीटर पे क्या शो करता है हमारे को। दोस्तों करंट मीटर अभी कुछ नहीं शो कर रहा हमारे को। क्या हमने लगा दिया? अभी 0.01 आ गया, मतलब हमारा 3-5 का वोल्टेज का सेक्शन ओके हो गया है। अभी हम चेक करेंगे कैसे, देखिए एक बार।
ये मीटर अंधेरे में चला गया हमारा। वोल्टेज आ रही है नहीं आ रही अभी? अभी 3-5 वोल्ट हमारी नहीं बनी है, बन गई। ठीक है 4.90 आ रही है 5 वोल्ट। 3 वोल्ट बनी है क्या कॉइल पे? 3 वोल्ट भी बन गई है। मतलब हमारी शॉर्टिंग दूर होते सारी ही हमारी 3-5 की वोल्टेज भी बन गई और करंट मीटर भी हमारे को ठीक दिखा रहा है। तो ये हम उम्मीद करते हैं कि ये हमारा मदरबोर्ड ओके हो गया। हम इसको एक बार CPU लगा के, हीट सिंक लगा के, सारी एसेसरीज लगा के इसको ऑन करके देखते हैं सर। ये हमारा डिस्प्ले आ गया है। सिर्फ एक छोटे से कैपेसिटर की वजह से जिसमें कि सारी की सारी शॉर्टिंग दिखा रहा था, वो शॉर्टिंग दूर होते सारी सब कुछ ठीक हो गया है और डिस्प्ले भी आ गया है। तो ये था सर हमारा एक फ़ॉल्ट, जो कि बहुत छोटा फॉल्ट था कि हमारी 18 वोल्ट की शॉर्टिंग की वजह से कहीं पे भी वोल्टेज नहीं बन पा रही थी, जो कि हमने रेक्टिफाई किया। हमने फिज़िकली फाउंड किया कि अभी एक कैपेसिटर हमारा जला हुआ है और वो कैपेसिटर को रिमूव करते सारी हमारी 18.5 वोल्ट जो कि DC जैक के थ्रू हमारे इनपुट होती है, वो सारी की सारी नॉर्मल होगी और जो कैपेसिटर उस लाइन के अंदर जितने भी कैपेसिटर शॉर्ट दिखा रहे थे वो ठीक हो गए, उनकी शॉर्टिंग ख़त्म हो गई सिर्फ एक कैपेसिटर के हटाते ही। तो इस तरह से हमने सर ये Lenovo L440 को रेक्टिफाई किया। थैंक यू, बाय बाय।